आप ये साउंड इफेक्ट जरूर सुने होंगे। आपको पता होगा कि साउंड इफेक्ट और फनी मेम्स के बिना वीडियो अच्छा नहीं लगता। बात तो सही है। क्या आप जानते हैं कि इसे कहां से डाउनलोड करते हैं? मैं नहीं बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखो, बताऊंगा। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ओपन करके यहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंट लिख कर सर्च कर देना है। फिर ये दिख रहा है माई इंस्टेंट, इसी पर क्लिक करना है तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो ये देखो आ गया। यहाँ पर बोल रहा है। ये सिंपली से डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ नीचे पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो सिंपली नीचे यहाँ डाउनलोड MP3 का ऑप्शन शो करेगा, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करके डाउनलोड अगेन पर क्लिक कर देना है तो ये डाउनलोड हो जाएगा। फिर से बैक आ जाना है। ये बैक आकर यहाँ सर्च करना है इंडियन नेम्स टेम्पलेट, क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। तो ये सिंपली ऊपर वाला वेबसाइट पर क्लिक करना है। तो सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है, पॉपुलर वाला। तो ऐसा क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो देख सकते हैं, अभी इससे प्ले करके सुनाते हैं। तो इसे बहुत यूज करते हैं। तो सिंपली इसे डाउनलोड करने के लिए आपको ये 3 डॉट का ऑप्शन शो कर रहा होगा, इसी पर क्लिक करना है। यहाँ पर ये डाउनलोड का ऑप्शन शो कर रहा है, इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करके डाउनलोड अगेन पर यहाँ क्लिक कर देना है तो ये डाउनलोड हो जाएगा, गैलरी में सेव हो जाएगा। तो उम्मीद है आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल रहा होगा। तो सो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।